घुमाओ। लेफ्ट राइट घुमाओ, जल्दी जल्दी। ये देखो, चलो इसको टाइट करके देखते हैं। मुझे ये लूज़ लग रहा है, तो इसमें लगेगी 19 नंबर की चाबी या पाना, जो भी लगा सकते हो। ये देखो, ये लूज़ है बिल्कुल। तो इसको टाइट करके फिर देखते हैं। आठ नौ की चाबी लगेगी इसमें। छः नंबर की चाबी लगेगी दोस्तों इसमें। और ये देखो, आसानी से उतर रहा है। ये तो दिक्कत इसी की। प्रॉब्लम इसी में। अब देखते हैं दोस्तों, इसको घुमा के। अब हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो चुका है। जो प्रॉब्लम थी वो इसी में थी। किसी मैकेनिक के पास मैंने इसका काम कराया था। राइट साइड का शॉकर चेंज कराया था, तो शायद उसी के पास
गलती से ये रह गया होगा लूज़, तो इसी की आवाज़ थी।